हेलो, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हो? हाउ आर यू गोइंग फाइन? आई डोंट थिंक सो. पता है क्यों? इफ यू ऑल आर फाइन, देन व्हाई यू आर नॉट गिविंग द टेस्ट? इतने सारे बच्चे एब्सेंट हो जाते हैं, वो भी क्लास टेस्ट में, एंड दैट इज सो इजी. एक ही तो चैप्टर का टेस्ट होता है जिसमें से भी ओनली 10 मार्क्स आर देयर, एंड 7 मार्क्स 8 मार्क्स का तो ऑब्जेक्टिव टेस्ट होता है. इट्स जस्ट 2-3 मार्क्स का सब्जेक्टिव होता है, उसमें भी एब्सेंट. I want everyone to give my test. This is my last warning to all of you. If you will not give the test, now I am surely going to call your parents and I am going to ask ki why, what is the reason? Kya chapter nahi samajh mein aaya abhi tak? Kuch doubts hai, you can discuss in Zoom sessions as well. Or you can personally WhatsApp me also. What is the matter? Why you guys are not giving the test? Otherwise, you are giving good response. Ki ma'am, chapter is very interesting. We are liking the chapter. Bade mazi aa rahe hain. So, in test, toh, it's not showing the same. So, beta, please be attentive. Your terminal 2 will be starting in next few days or next a month. So, please be prepared. These tests are just a preparation for your terminals only. So, why you are not giving? Please be attentive and start giving your test. Otherwise, you will not perform good in your terminals. फिर बाद में कहोगे मैम ये क्वेश्चन तो हमें पता ही नहीं था, ये वाला ऑब्जेक्टिव तो हमने डिस्कस ही नहीं किया था. तो टेस्ट नहीं दोगे तो कैसे पता चलेगा? ओके, सो आई एम मिताली, योर सोशल साइंस टीचर, एंड वट वी आर डूइंग, वी आर डूइंग आर चैप्टर नंबर 18, विच इज अबाउट द coming of the British. Yes, until now we have discussed about so many things, hai na, how the British came, how, what policies they have introduced. Do to main policies padhi thi na, one was doctrine of lapse and subsidiary alliance, and after that what we have studied ki how the Britishers kaise pareshan kar diya hai Britishers ne, now farmers, agriculture is gone. Means, of course, agriculture is there, but now they have forced us to grow as the indigo and opium. And what about handloom and textile? It's all gone because they have introduced a policy that no one in India will weave a cloth. And cloth weaving is done only in Britain. So, ab kya hua? Discontent, hai na? We studied about growing discontent among Indians. So now farmers are unhappy. Textile is no, there's no textile, no handloom, hai na? The people are unemployed. They don't have any work to do. Ab unhone aur kya kiya? Aur kya aisa kiya ki jisse ek revolt, revolt matlab ek withdraw start ho gaya. Kiske against mein? Britishers ke against mein, hai na? So today's topic is revolt of 1857. We are going to study about that revolt, ki what exactly happened that led to that revolt, jo hamare liye bahut hi zyada freedom struggle mein bahut hi bada ek revolt tha. So let's read it. The discontent among the Indians, page number 104, and the topic is revolt of 1857. The discontent. Discontent, हम सबको पता है what is discontent? Unhappiness or unsatisfaction, you can say. The discontent among the Indian rulers. Rulers में तो है ही, क्यों? Rulers से तो वो subsidiary alliance कर दिया, doctrine of lapse कर दिया, तो rulers तो वैसे ही unsatisfied हो गए. Farmers, we have studied कि farmers को force कर दिया है to grow indigo. And weavers, weavers के पास तो कोई काम ही नहीं है, they are unemployed. So the discontent among the Indian rulers, farmers and weavers also spread in Indian soldiers. अब ये जो discontent है, ये जो dissatisfaction है, अब ये कहाँ चली गई है? अब ये चली गई है हमारे Indian soldiers में. I think we have already discussed ना कि जो soldiers थे, जो उनकी army थी, जो British की army थी, उनमें बहुत ज्यादा Indians भी थे, उसमें बहुत ज्यादा इंडियंस भी थे. तो अब जो इंडियन सोल्जर्स थे, उनको उन्होंने कैसे परेशान करना स्टार्ट किया? इतनी सारी मूवीज हैं. अभी एक अक्षय कुमार की मूवी आई थी, उसमें क्लियरली शो हो रहा था कि अक्षय कुमार वाज मोर कैपेबल, जिसका वो गाना था तेरी मिट्टी में मिल जाऊं. आई नो, मुझे नाम याद नहीं आ रहा, आप सबको नाम याद आ गया मुझे पता है. उसमें क्लियरली शो हो रहा था कि जो अच्छी पोस्ट थी वो इंडियंस को नहीं दी जाती थी. क्लियरली दिख रहा था कि अक्षय कुमार वॉज मोर कैपेबल, बट दैट पोस्ट वॉज नॉट गिवन टू हिम, दैट पोस्ट वॉज गिवन टू सम ब्रिटिश पीपल.
तो इंडियन सोल्जर्स के साथ किया ना बुरा किया ना उनके साथ, तो यही सी दे वर पेड मच लेस, उनकी जो पेमेंट थी, जो उनको पैसे मिलते थे, इट वॉज मच लेस देन दैट ऑफ ब्रिटिश सोल्जर। जो ब्रिटिश सोल्जर भी सेम काम कर रहा है, इंडियन सोल्जर भी सेम काम कर रहा है, ब्रिटिश सोल्जर को बहुत ज्यादा पैसे मिल रहे हैं, इंडियन सोल्जर्स को बहुत कम पैसे मिल रहे हैं। इवन दे वर ऑल्सो डिनाइड हायर पोस्ट, डिनाई मीन्स मना कर देना, उनको हायर पोस्ट भी नहीं मिलती थी विच वर ओनली रिजर्व फॉर द ब्रिटिश सोल्जर्स। जो हायर पोस्ट थी वो ब्रिटिश सोल्जर्स के लिए थी। द इंडियन सोल्जर्स वर गिवन द रैंक ऑफ अ सिपॉय इन द ब्रिटिश आर्मी। सिपॉय मीन्स एक सिपाही, मतलब जो हमारे इंडियन सोल्जर्स थे उनको कौन सी पोस्ट मिलती थी, सिर्फ जो लोअर पोस्ट होती थी, जो सिपाही की पोस्ट होती थी, उनको सिर्फ वही पोस्ट दी जाती थी आर्मी में। हाउएवर अभी तक इतना विद्रोह नहीं स्टार्ट हुआ, अभी डिसकंटेंट स्टार्ट हुआ दैट द इंडियन सोल्जर्स इन द आर्मी आर नॉट हैप्पी नाउ। बट अब क्या हुआ ये भी दिखाया था आई थिंक मंगल पांडे में, थिंग्स बिकेम वर्स, थिंग्स जो थी वो बहुत बुरी हो गई विद द इंट्रोडक्शन ऑफ एनफील्ड राइफल इन द आर्मी। अब ये एनफील्ड राइफल क्या है, देखिए मंगल पांडे एक बड़ी सी बंदूक थी जिसके अंदर जब गोली भरते थे वो उनको मुंह से छील के और उसके अंदर फिल करना होता था, दैट सम मसाला टाइप ऑफ थिंग था। तो अब क्या हुआ देखो, इट वॉज र्यूमर्ड, र्यूमर होता है एक अफवाह फैला देना, झूठी कोई खबर फैला देना। इट वॉज र्यूमर्ड दैट द कार्ट्रेजेस में जो रीफिल है, कार्ट्रेजेस यूज इन द राइफल वर ग्रीज्ड विद द एनिमल फैट। इट वॉज र्यूमर, एक अफवाह उड़ी कि ये जो कार्ट्रेज है वो किस चीज से ग्रीस करा हुआ है, उसके ऊपर क्या लगा हुआ है, एनिमल फैट विच हैड टू बी बिटन ऑफ, जिसको मुंह से काटना होता था। सो दिस हर्ट द रिलीजियस सेंटिमेंट्स ऑफ बोथ द हिंदूज एंड मुस्लिम। इससे क्या हुआ, जो हिंदूज थे और जो मुस्लिम्स थे, उनके जो रिलीजियस, जो हमारे धार्मिक जो वैल्यूज हैं, वो क्या हो गई, वो अब लोगों के बीच में क्या हो गया, वो डिससेटिस्फेक्शन आ गया एंड दे स्टार्टेड डिनाइंग कि हम नहीं करेंगे। द इंडियन सोल्जर रिफ्यूज टू यूज दिस कार्ट्रेजेस, इंडियन सोल्जर्स ने मना कर दिया कि हम ये कार्ट्रेज यूज नहीं करेंगे। एंड अब स्टार्ट हुआ रिवॉल्ट और उनको उन्होंने क्या किया, विद्रोह कर दिया। क्यों, क्योंकि ब्रिटिशर्स ने कहा कि करनी पड़ेगी ये तो यूज, तो उन्होंने क्या किया, रिवॉल्टेड अगेंस्ट द ब्रिटिश इन 1957 और उन्होंने विद्रोह कर दिया, किसके अगेंस्ट, ब्रिटिश के अगेंस्ट। दिस रिवॉल्ट वॉज नोन एज रिवॉल्ट ऑफ 1857 और द सिपॉय म्यूटिनी, इसी का दूसरा नाम है सिपॉय म्यूटिनी। द रिवॉल्ट ऑफ 1857 स्टार्टेड इन मेरठ एंड स्प्रेड टू अदर पार्ट्स ऑफ नॉर्दर्न एंड सेंट्रल इंडिया। अब क्या हुआ, इंडियन सोल्जर्स ने रिवॉल्ट किया, लेकिन क्या बाकी सब खुश थे, नहीं थे। वीवर्स खुश नहीं है, फार्मर्स खुश नहीं है, बाकी लोग भी खुश नहीं है, कोई भी खुश नहीं था। तो अब ये जो रिवॉल्ट जो स्टार्ट का हुआ था मेरठ में स्टार्ट हुआ था, मेरठ यूपी में स्टार्ट हुआ था, अब और लोगों ने इस विद्रोह को, इस रिवॉल्ट को सपोर्ट करना स्टार्ट कर दिया। तो सम ऑफ द इम्पोर्टेंट लीडर्स ऑफ द रिवॉल्ट वर नाना साहेब, तात्या टोपे बेगम, हजरत महल एंड रानी लक्ष्मी बाई। द फार्मर्स एंड वर्कर्स ऑल्सो ज्वाइन द रिवॉल्ट, फार्मर्स ने, वर्कर्स ने, सबने ज्वाइन कर लिया। द लास्ट मुगल एम्पायर बहादुर शाह जफर वॉज डिक्लेयर द सुप्रीम लीडर्स बाय द सोल्जर्स। अब जो लास्ट मुगल, लास्ट क्यों बोला अभी डिस्कस करेंगे, जो उस टाइम पे मुगल के जो एम्पायर थे, जो राजा थे मुगल के, उनका नाम था बहादुर शाह जफर, उनको सोल्जर बनाया गया, कोई तो लीडर चाहिए ना रिवॉल्ट के लिए, उनको सोल्जर बनाया गया। हाउएवर, लेकिन क्या हुआ, द ब्रिटिश हैड द लार्जर आर्मी द बेटर वेपन्स। हम हर क्लास में डिस्कस कर चुके हैं कि जो हमारी ब्रिटिश आर्मी है बड़ी थी, उनके पास बहुत पैसे थे, पैसे तो उन्होंने बहुत लूट लिए ना, और उनके पास अच्छे वेपन्स, बहुत अच्छी बंदूकें, राइफल्स भी थी अब तो उनके पास। सो दे क्रश्ड द रिवॉल्ट, उन्होंने रिवॉल्ट को क्रश कर दिया, मतलब कि खत्म कर दिया। कैसे खत्म कर दिया, हरा दिया इंडियंस को। मैनी इंडियन लीडर्स एंड सोल्जर्स वर अरेस्टेड एंड एग्जीक्यूटेड, बहुत सबको उन्होंने अरेस्ट कर लिया और जेल में डाल दिया, बंदी बना लिया। बहादुर शाह जफर वॉज
अरेस्टेड एंड सेंट ऑन एक्साइल टू बर्मा. उन्होंने क्या किया, जो बहादुर शाह जफर थे उनको पकड़ लिया, उनको पकड़ लिया. और एक्साइल होता है दूसरी कंट्री में, देश निकाला सुना होगा, दूसरी कंट्री में जबरदस्ती भेज देना. तो उन्होंने क्या कर दिया, एक्साइल कर दिया उनको, कहां पे, बर्मा में. एक्साइल का मतलब देखो की टर्म्स में लिखा है, सिचुएशन इन विच अ पर्सन इज फोर्स्ड टू लिव इन अदर कंट्री ड्यू टू पॉलिटिकल रीजंस. पॉलिटिकल रीजंस की वजह से उनको दूसरी कंट्री में उन्होंने भेज दिया. तो ये थी हमारी सिपाही म्यूटनी और रिवॉल्ट ऑफ 1857, जो हम हार गए, हम इंडियंस, वी डिफीटेड इन दैट. बहुत सारी जाने चली गई, बहुत सारे लीडर्स अरेस्ट भी हो चुके हैं. फिर कुछ बैड थिंग्स हुई. देखो क्वेश्चन क्या है, व्हाट कैन बी द रीजन ऑफ द फेलियर. फेल हो गया ना ये रिवॉल्ट, व्हाट वाज द रीजन. द रीजन वाज, देखो मैं बताती हूँ, पहली चीज, द ब्रिटिश आर्मी वॉज वेरी पावरफुल बिकॉज ऑफ द मनी एंड द वेपन्स, है ना. उनके पास अच्छे वेपन्स थे, उनके पास बहुत मनी थी. द सेकेंड रीजन कि बहुत सारे लोगों ने इसको सपोर्ट ही नहीं किया, रिवॉल्ट को. ऑफकोर्स द पीपल दोज हु वर सेटिस्फाइड विद द ब्रिटिश, कुछ तो ऐसे राजा थे ना जो सेटिस्फाई होंगे कि कोई बात नहीं, जो ब्रिटिश जिनके साथ बहुत अच्छे तरीके से डील करते होंगे, तो उन्होंने सपोर्ट ही नहीं किया रिवॉल्ट को. सेकेंड रीजन तो ये हो गया कि फ्यू पीपल, या यू कैन से कि मेनी ऑफ द पीपल्स, दे डिड नॉट ज्वाइन द रिवॉल्ट, दे डिड नॉट सपोर्ट द रिवॉल्ट इवन. द थर्ड रीजन वॉज कि अब, सॉरी, द थर्ड रीजन जो इम्पोर्टेंट रीजन रहा वो ये रीजन रहा कि ना, जो हमारा ये जो रिवॉल्ट था, इट वॉज अनऑर्गेनाइज्ड, पूरा ऑर्गेनाइज नहीं था, कोई भी प्रॉपर प्लानिंग नहीं थी. ऐसा नहीं था कि एक लीडर है, दूसरा, सारे लीडर्स हैं, ऐसे डिस्कशन चल रही हैं, कुछ भी ऑर्गेनाइज्ड. ऑर्गेनाइज्ड क्या होता है, प्रॉपर मैनर से, कि ये लीडर इसको रिपोर्ट करेगा, वो उसको रिपोर्ट करेगा, जैसे कि ब्रिटिशर्स में था. बट इंडियंस में वो बात ही नहीं थी, तो इट वॉज अनऑर्गेनाइज्ड. तो दैट वॉज द रीजन वाई इट वॉज फेल्योर. बट स्टिल कुछ ऐसी बहुत अच्छी चीजें हुई इस रिवॉल्ट से, जो आप पढ़ते हैं. आफ्टर द रिवॉल्ट ऑफ 1857, रिवॉल्ट के बाद, द ब्रिटिश इंट्रोड्यूस मेनी एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस आफ्टर द रिवॉल्ट. जो एडमिनिस्ट्रेशन था, कि हाउ टू कंट्रोल द कंट्री, हाउ दे आर यूजिंग, विच पॉलिसीज दे आर यूजिंग, दे हैव मेड मेनी चेंजेस इन दैट पॉलिसी, इन द एडमिनिस्ट्रेशन. द 400 ईयर्स ऑफ मुगल रूल केम टू द एंड. मुगल राजा थे, याद है, जिन्होंने ब्रिटिशर्स को सपोर्ट किया था, जिन्होंने ब्रिटिशर्स को अलाउ कर दिया था इंडिया में आने के लिए. नाउ व्हाट हैपेंड इज, मुगल राज खत्म हो गया. सम लोकल रूलर्स वर अलाउड टू रूल देयर टेरिटरीज बट वर अंडर द ब्रिटिश रूल. कुछ लोकल एरियाज थे, कुछ लोकल रूलर्स थे, उनको अलाउ कर दिया कि ये तुम्हारा एरिया, इसको तुम ही देखो. लेकिन उनको फिर भी ब्रिटिश रूल से, ब्रिटिश से अपना डिस्कस करना होता था, ब्रिटिश को रिपोर्ट करना होता था. बट फिर भी, सपोज देखो, आई एम अ पर्सन हु इज लिविंग इन द एरिया, एक तो मुझे ब्रिटिश को डायरेक्ट कुछ रिपोर्ट करना, अपनी प्रॉब्लम शेयर करना, और एक मुझे अपने राजा को शेयर करना, तो किससे शेयर मैं कंफर्टेबली करूंगी, राजा से ना. तो दस द सेम थिंग हैपन आफ्टर दिस रिवॉल्ट. दे हैव गिवन द रूलर, जो भी राजा था उसको, उसकी टेरिटरी मीन्स एरिया, दे हैव गिवन इट बैक टू देम. बट द एरिया वॉज अल्टीमेटली, द एरिया वॉज अंडर द रूल ऑफ ब्रिटिश. द रूल ऑफ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ऑल्सो एंडेड. द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग क्या हुआ, ये जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी, जो हमको लूट लूट के खा रही थी, नाउ द रूल ऑफ दिस ईस्ट इंडिया कंपनी इज ऑल्सो एंड. वो एंड हो गया. एंड फ्रॉम देन ऑनवर्ड्स, तो हुआ क्या, इंडिया वॉज गवर्न डायरेक्टली बाय द क्वीन ऑफ इंग्लैंड. इंडिया को अब कौन गवर्न करेगा, क्वीन ऑफ इंग्लैंड डायरेक्टली गवर्न करेंगी. क्वीन विक्टोरिया बिकम द एम्प्रेस ऑफ इंडिया. सो ये अच्छा चीज था. द ब्रिटिश गवर्नमेंट अपॉइंटेड गवर्नर जनरल इंस्टेड ऑफ वाइस रॉयज. पहले क्या होते थे, वाइस रॉयज होते थे, अब वाइस रॉयज की जगह पे क्या हो गए, गवर्नर जनरल अपॉइंट होने लग गए. द रिवॉल्ट मेड पीपल रियलाइज दैट ब्रिटिश वर एक्सप्लॉइटिंग देम. अब इस रिवॉल्ट
इस रिवोल्ट का एक बहुत बड़ा असर क्या हुआ लोगों को, जब ये रिवोल्ट हुआ, अभी तक तो जो काम चल रहा था, एक पॉलिसी बना दी, हाँ मैं फॉलो कर रही हूँ बिना कुछ सोचे समझे कि इससे मेरा अच्छा हो रहा है या बुरा हो रहा है। अब लोगों को ये समझ में आ गया कि ब्रिटिशर्स जो थे वो क्या कर रहे थे, ब्रिटिशर्स एक्सप्लॉइट कर रहे थे इंडियंस को, एक्सप्लॉइट मतलब उनको दबा रहे थे, सप्रेस कर रहे थे उनको। दिस कॉज द पीपल टू कम टूगेदर, ये जो फीलिंग थी कि ब्रिटिशर्स तो हमारे साथ बहुत बुरा कर रहे हैं, इस फीलिंग ने पूरे इंडिया के लोगों को साथ ले आए टूगेदर एंड फाइट द ब्रिटिश, और साथ में लड़े। देखो इंडियन सोल्जर्स, फार्मर्स, वीवर्स, वर्कर्स सब एक साथ हो गए एंड देयर राइज द नेशनलिज्म। नेशनलिज्म मींस नेशनल लेवल पे जब पूरी कंट्री के सारे लोग एक साथ हो गए तो नेशनल लेवल पे वो रिवॉल्ट हुआ था। तो उससे क्या हुआ कि पीपल ऑफ द इंडिया दे केम क्लोजर, दे केम टूगेदर एंड दे शोड द यूनिटी टू द ब्रिटिश। सो दैट वॉज योर चैप्टर। अभी हमने पढ़ लिया है कि ब्रिटिश आ चुके हैं, ब्रिटिश ने क्या कर दिया, हमको बहुत परेशान भी कर दिया, एंड समहाउ आफ्टर द वी हैव स्टार्टेड द रिवोल्ट ऑफ 1857, इन दैट रिवोल्ट वी हैव यू नो ब्रिटिश को हमने सॉर्ट ऑफ थोड़ा बहुत तो हरा ही दिया ना, ईस्ट इंडिया कंपनी को खत्म कर दिया हमने। नाउ द इंडिया इज रूल्ड बाय द क्वीन डायरेक्टली, बट सम गुड थिंग्स हैपन आफ्टर द रिवॉल्ट। इसके बाद इन द नेक्स्ट चैप्टर वी विल स्टडी अबाउट द फ्रीडम स्ट्रगल, अगले चैप्टर में दिलवाते हैं इंडिया को आजादी। टिल देन रीड द चैप्टर, फाइंड आउट क्वेश्चन आंसर्स, फाइंड आउट एक्सरसाइज एंड स्टे इंटरेस्टेड इन द फ्रीडम स्ट्रगल ऑफ इंडिया। बाय।